વાત કરે સૂરત ની તો સુરત કાપોદરા વિસ્તારમાં અઢી વર્ષની બાળકીનું અપહરણ થયું છે ત્યારે કાપોદરાની સોસાયટીમાંથી બાળકીનું અપહરણ કરવામાં આવ્યું છે જ્યાં અપહરણકાર સીસીટીવી કેમેરામાં કેદ થયો છે પરિવારે પોલીસને જાણ કરી હતી જ્યાં પોલીસે દસ જેટલી અલગ અલગ ટીમો બનાવી હતી ત્યારે કાપોદરા પોલીસને મોટી સફળતા મળી છે જ્યાં બાળકીને સહી સલામત રીતે મુક્ત કરવામાં આવી છે ત્યારે કાપોદરા પોલીસે દસ કલાકમાં બાળકીને મુક્ત કરાવી છે जहाँ आरोपी ने शोधवासी सीसीटीवी फुटेज महत्व थया कल पुद्रा पुलिस स्टेशन के विस्तार में नाना पानी टंकी के पास रवि पार्क सोसाइटी में से एक ढाई साल की बच्ची का अपहरण का केस रजिस्टर हुआ आ, कापुद्रा पुलिस स्टेशन में इसके तहत हमने तुरंत ही वन थर्टी सेवन टू बी के तहत एक एफ दर्ज किया क्योंकि एक छोटी बच्ची के अपहरण का केस था इसलिए हमने इस पर तुरंत ही एक्शन लिया और कापोदरा पुलिस स्टेशन के डी स्टाफ और उनके पीआई ने एक सर्वेलेंस टीम बनाई और टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस के आधार पर हमने इस पर काफ़ी वर्कआउट किया कल रात भर हमने ए और डी और पूरी जोन वन की पूरी टीम ने इस पर वर्कआउट करके हमने शोध खोल किया और आ, सारे सी फुटेज एनालाइज किए और उससे हमें पता चला कि दाहोद में आ, एक आदमी उस बच्ची को लेके जा रहा है आ, बस में बैठा के तो उस दाहोद पुलिस के हेल्प का हेल्प लिया हमने वहाँ के एल टीम को कांटेक्ट किया वहाँ के एस साहब को कॉन्टैक्ट किया और उनके हेल्प से और अपनी टीम के इंटेलिजेंस से हमने उस आरोपी को उस बच्ची के साथ दाहोद में एक होटल में हमने उसको अरेस्ट किया वहाँ पे पकड़ा और हमने उस बच्ची और उस आरोपी को हम